चैनल। और आप सब कैसे हो? आप सब ठीक होंगे। और अभी हो रहा है लंच का टाइम, तो मैंने आज का लंच का शूट नहीं किया क्योंकि मुझे ये रेसिपीज शूट करनी थी और उसको अपलोड में। और मैं भी बता देती हूँ कौन कौन से। यह है टैमरिन राइस बनाए हैं मैंने, और ये टोमेटो राइस, और ये लेमन राइस, टैमरिन कर्ड राइस। तो कलरफुल है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, बच्चों को तो बहुत लेमन राइस। और हम इसके साथ बनाए थे रसम, तो रसम के साथ खाएंगे हम इसको। बस यही बनाया है, तो चलिए अब खाना खा लेते हैं। बच्चे बहुत देर से खाने के लिए वो कर रहे हैं कि जल्दी से मम्मा बनाए और जल्दी से खाएं। और साउथ इंडियन वो तो लेके बैठ गया कर्ड राइस, उसमें कर्ड डला हुआ है इसलिए। तो चलिए हम खा लेते हैं। और प्लीज़ ऐसे डिफरेंट ये बच्चों के टिफिन्स के लिए भी बहुत अच्छे हैं। अभी गर्मियों में इस तरीके से राइस आप बच्चों को बना के देंगे तो बहुत इजीली खा लेंगे। ऐसे कलरफुल तो उनको बहुत अच्छा लगता है, स्पेशली छोटे बच्चों को तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कलर। कुकर की सीटी हो गई खराब, ये हो गई, टूट गई। तो अब हमें कढ़ाई में बनानी पड़ेगी सब्जी। तो अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसमें 15-20 मिनट और लगेगी। मैं बना रही हूँ मटन। तो अभी मेरे हस्बैंड बना के गए हैं ये, बस वो मुझे बोल के गए चेक कर लेना। हाँ बनाऊंगी। और इसको खानी है मैंगो आइसक्रीम, तो मैं मैंगो लेके आई थी, 2 मैंगो लेके आई थी, ज़्यादा नहीं, क्योंकि यार यहाँ की मैंगो हम खाते हैं ना तो फिर छाले वगैरह हो जाते हैं मुँह में, तो इसलिए 2 लेके आई हूँ। और एक की मैं कुल्फ़ी बनाने वाली हूँ, मैंगो कुल्फ़ी, और एक को हम रात को खा लेंगे वैसे ही। और इनको सबको धो के रख दिया है अच्छे से, सैनिटाइज करके, फिर अच्छे से वॉश करके और रख दिया है अभी। और उसके अलावा मैं बनाने वाली दूध रखा है, रात का भी रखा है और सुबह का भी रखा है। तो मैं अभी थोड़ा सा रबड़ी टाइप बनाऊँगी। और मैं सोच रही हूँ कुल्फ़ी बनाऊँ, मैं फलूदा बनाने की सोच रही हूँ। तो मैं देखती हूँ अगर इस दूध में काम हो जाता है, नहीं तो फिर मैं कल बनाऊँगी। अभी कुल्फ़ी बना के रख दूँगी और फिर कल मैंने दूध वाले को बोला है 1 लीटर एक्स्ट्रा दूध देने के लिए, तो वो कल देके जाएगा। और उसके अलावा राइस कुकर में मैंने बना रखे हैं, तो मैंने फटाफट बना लिए थे, तो ये काम तो कर लिया। और उसके अलावा काम बचा है कपड़े सुखाने का, वो काम भी अभी बस सुखा दूँगी, थोड़ा ये संभाल रही थी उसके अलावा। और संडे का दिन तो पता ही नहीं चलता कैसे निकल जाता है। और यहाँ पे इतनी गर्मी हो रही है, देखो फुंसी भी हो रही है, यहाँ पे भी हो रही है। तो भी मैंगो कहते हैं, मैंगो वैसे खाओगे तो वैसे भी गर्मी होगी, बट तो मैं सोच रही हूँ मैंगो वैसे नहीं खाती, फलूदा खाएँ थोड़ा सा तो अच्छा लगेगा, इसलिए गर्मी। हाँ देखो उसको लग रहा है कि जल्दी बनाओ, और कुल्फ़ी जाहिर सी बात है इतनी जल्दी भी नहीं बनेगी, थोड़ा दूध, मेरे पास मिल्क पाउडर वगैरह भी नहीं है, तो मैं भी दूध को पकाऊंगी अच्छे से और फिर उसके बाद में मैंगो ऐड करूँगी। तो अभी देखती हूँ क्या, और भी काम खत्म हो गया। और बस नहाने धोने का काम बचा है, वो भी नहीं हुआ। और मैं इस वीडियो में 2 दिन पहले का वीडियो में ऐड करूँगी, क्योंकि उसके बाद में कल मैंने कोई वीडियो शूट नहीं किया है। एक्चुअली क्या है, कल कोई तबीयत वगैरह ख़राब हुई थी, थोड़ा बहुत एडिटिंग का काम वगैरह था मेरा, एडिट किया, फिर उसको अपलोड किया और ये काम था। और उसके अलावा मैं अपनी वीडियो पे राइस रेसिपी शेयर करने वाली, तो प्लीज़ आके ज़रूर देखिएगा, और बहुत अच्छी है। और आप अपने बच्चों को प्लीज़ ऐसे बनाइएगा तो उनको बहुत अच्छा लगेगा। मैं तो ट्राई करती रहती हूँ। अभी वो चेक कर रहा है मैंगो, उसको मैंगो खाने का बहुत मन कर रहा है, तो भी मैंगो भी मैं देने वाली नहीं हूँ, ठंडा भी नहीं है, वो गर्म हो रहा है अभी। और यहाँ पे गर्मी में तो हालत खराब हो पड़ी है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है आपको। तो सब्जी बन रही है यहाँ पे और कुछ नहीं है, तो चलिए मैं पहले बना लेती हूँ फटाफट।
हम छोटे थे, जब मतलब थोड़ा बहुत काम करना सीख गए थे, उस टाइम पे क्या होता था, कुछ हमें पता नहीं था कैसे कुल्फ़ी आइसक्रीम क्या बनानी होती है। तो हम क्या करते थे, जो भी दूध आता था उसको अच्छे से बॉईल करके, गाढ़ा करके, और उसके अंदर चीनी है, ड्राई फ्रूट्स है, और ये सब मिक्स करके हम उसको फ्रीजर में रख देते थे। तो वो ही हमें बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती थी और बहुत ही यम्मी लगती थी। और उसमें कभी फ्लेवर यूज़ भी नहीं किया हमने। फ्लेवर जयपुर जब जाते थे तो जयपुर में मुझे फलूदा बहुत पसंद है। वहाँ की अजमेरी गेट में एक फलूदा वाला है, जैसे अजमेरी गेट के अंदर घुसते ही वहाँ पे है फलूदा वाला, गुड्डू वाली आइसक्रीम तो हमने बहुत खाई है वहाँ पे। और वो चीज़ें मैं बहुत मिस करती हूँ यहाँ पे। मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं, वहाँ पे रामलियस गार्डन वगैरह, वहाँ पे लेमन सोडा वगैरह पीना, ये सब हमने बहुत इंजॉय किया। वो चीज़ें मैं यहाँ पे बिल्कुल इंजॉय नहीं करती है, बिल्कुल भी। मतलब वो चीज़ें है ही नहीं यहाँ पे कि आपको लेमन वगैरह पीना, तो ये सब चीज़ें। और वहाँ को सच में मैं बहुत मिस करती हूँ। वहाँ की चाट गर्मी में, अब ना की फलूदा तो सबसे ज़्यादा, जब भी गर्मी होती थी फलूदा और एक कटोरी चाट, हाँ, जो जीटी में मिलती है, वो भी बहुत अच्छी थी। इवन मैं तो बहुत ज़्यादा खाती थी, मतलब बहुत। मुझे गर्मी में वही चाहिए थी। घर पे कभी बनाते तो ठीक है, नहीं तो हम बस थोड़ा सा दूर है, डिस्टेंस ज़्यादा नहीं था जीटी का और हमारा, तो जल्दी से चले जाते थे और वहाँ खा के आ जाते थे। तो जीटी में कुल्फ़ी वगैरह, डिफरेंट कुल्फ़ीज़ वगैरह है, कोई सी भी खा लो आप, तो वैसी थी। तो यार वो लाइफ यहाँ पे नहीं है बिल्कुल, ये हकीकत मैं बताऊँ तो थोड़ा सा लगता है ऐसे कि यार कहाँ आ गए ऐसे। और अभी कोशिश कर रहे थे कि यार ट्रांसफ़र हो जाए, इस बार ट्रांसफ़र भी नहीं हुआ। हम पता है ट्रांसफ़र के चक्कर में हम सोच रहे थे कि मंगाते हैं ऑनलाइन। और सच कहूँ तो मैं जयपुर को बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ इस टाइम पे। हालांकि वहाँ पे भी लॉकडाउन है अभी, बट यार मुझे वहाँ फील अलग ही आता है। वहाँ मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं बहुत ज़्यादा खुश रहती हूँ। इवन यहाँ आने के बाद में क्या होता है ना, फेस मेरा अजीब हो जाता है। वहाँ जाके मेरा फेस ऐसे खिल जाता है कि कभी मैं जयपुर का शूट करूँगी तो आप खुद देखिएगा, वहाँ जाने के बाद मेरा फेस का ग्लो अलग ही हो जाता है। तो कर क्या सकते हैं, यहाँ पे एलर्जी की वजह से हालत ख़राब हो पड़ी। कभी कभी ये सब मेरे वहाँ पे बिल्कुल नहीं होता।
गई थी मॉर्निंग में, तब इनहेलर लेके आई थी, खत्म हो गया मेरा इनहेलर, तो इसके बिना मुझे सांस नहीं आता है, तो खेल के मेरा ये पहले वाला खत्म हो गया था, तो फिर मैंने बंद किया है क्योंकि आवाज़ बिल्कुल नहीं आती है। अच्छा बैठ के खाना सोफे पे रख के नहीं जाना चाहिए, उसको टेबल पे रख लो। अभी मैं बनाने वाली हूँ राइस सेवई, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये रही, तो मैंने इसको बॉईल कर लिया है और ऐसे पैकेट में आई थी, मैं इसको बाद में दिखाऊंगी, मेरे पास एक और पैकेट रखा है, तो मैंने इसको पहले ही बॉईल कर लिया और ये ऑन ही नहीं हुआ, तो मैं इसमें सबसे पहले तेल डाल दिया है और मैंने पहले ये काजू फ्राई कर लूँगी, बस थोड़े से काजू रखे थे